श्री सीताराम श्रीमद्भागवत महापुराण नमो नमः। श्री सुखदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, तप हेतु राजा प्रियव्रत के वन चले जाने के पश्चात राज सिंहासन पर उनके पुत्र आग्निद्र ने बैठकर विचार किया। सर्वप्रथम तीनों लोकों को सुख देने वाले सुखधाम श्री हरि नारायण की आराधना करूं, जिससे विवाह के पश्चात जो संतान हो वह धर्म का पालन करने वाली हो। यह विचार को उन्होंने पर्वत पर जाकर कठिन तपस्या करना आरंभ किया। उधर इंद्रदेव उनके कठिन तप को देखकर मन ही मन घबराने लगे। उन्हें अपना इंद्रासन छिल जाने का भय सताने लगा। इसलिए आग्निद्र का तप भंग करने के लिए पूर्वचिति नाम की एक अत्यंत सुंदर अप्सरा को भेजा। पर्वत पर पहुंचकर पूर्वचिति ने नाचना गाना आरंभ किया। जहां पर आग्निद्र तप कर रहे थे, उनके घुंघरू की आवाज़ सुनकर उन्होंने आंखें खोल दी। प्रभु के चरणों से ध्यान हट गया। उसकी सुंदरता पर मोहित होकर कहने लगे, हे रूप सुंदरी, किस कार्य की सिद्धि के लिए तुम जंगल में घूम रही हो? तुम्हारे भव में बिना डोरी की कमान सी प्रतीत हो रही है। नाचते समय नुपुरों की आवाज़ सुनकर बोले, तुम्हारे नुपुरों से मन को मोह लेने वाले संगीत का स्वर उभर रहा है। तुम्हारी ये तिरछी चितवन मन को लुभा रही है और तुम्हारे अंगों की क्रांति निराली है। तुम्हारा मुखमंडल कितना कोमल और सुंदर है। कुछ दिन मेरे साथ रहकर तपस्या करो। राजा के मुख से निकले स्वर को सुनकर पूर्वचित्ती समझ गई कि अब ये मेरे ऊपर मोहित हो चुके हैं। तब वह मुस्कुराकर प्रेम रस युक्त वचन बोली, हे राजन, यहाँ तपोवन में रहकर मैं आपके साथ सुखी नहीं रह सकूंगी। आप हमारे साथ चलिए। मेरे तपोवन में कंद मूल फल होते हैं, जिसके खाने से मनुष्य सदैव नौजवान बना रहता है। किंतु उससे पहले मैं आपका राजमहल देखना चाहती हूँ। पृथ्वीचित्तु के ऊपर राजा पूर्ण रूप से मोहित हो चुके थे। अतः उसकी बात मानकर राजा आग्निद्र महल को लौट आए और विवाह कर 10,000 वर्ष तक राज किया। पूर्वचित्ती के गर्भ से निभि किम पुरुष हरिवर्ष हलाव्रत रम्यक हिरण्यमक कुरु भद्राश एवं केतुमाल नाम के 9 पुत्रों की उत्पत्ति हुई, जो पैदा होते ही माता के आशीर्वाद से तुरंत ही जवानी को प्राप्त हो जाते। तत्पश्चात अपने 9 पुत्रों का विवाह करके पूर्वचित्ती इंद्रलोक को चली गई और राजा आग्निद्र ने जम्बू द्वीप को 9 खंडों में बांटकर अपने पुत्रों को एक एक खंड का स्वामी बना दिया एवं स्वयं तपस्या हेतु वन में चले गए। जय जय श्री